نحمده ونصلي ونسلم عليه الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال الله: والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. صدق الله العظيم وبلغنا الرسول النبي الأمي المكين المجيد الرؤوف الرحيم. حمد و ثنا کے بعد، عزیزانی گرامی قدر، جیسا کہ معلوم ہے کہ آج کی جمعۃ المبارک کا خطاب اعلی حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت رفیع الدرجت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت شاہ احمد رضا خان علیہ رحمت المنان اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا فیضان ہے. یا جمعۃ المبارک کے خطاب کا موضوع ہے. ایک ہوتی ہے محبت العبد للہ ولرسول اللہ، بندے کی، انسان کی اللہ سے اور اللہ کے رسول سے محبت کرنا، اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا مطلب اور مفہوم. اور ایک ہے محبت اللہ للعباد ومحبت رسول اللہ للامہ، اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امت سے محبت اور اللہ کی اپنے بندوں سے محبت، اور اس محبت کا مفہوم اور مطلب اور اصلیت اور حقیقت. سو علماء نے لکھا کہ محبت العبد للہ ولرسولہ طاعتہما، بندوں کی اللہ سے محبت اور اللہ کی رسول سے محبت کی حق، اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور اوبیڈینس، اللہ اور اس کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احکام کو اور شریعت کو دل و جان سے ماننا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، یہ حقیقت ہے اور حقیقت محبت ہے اللہ سے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی. اور
फिर अल्लाह जल्ल मजदहू और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी से मोहब्बत हो जाए, अल्लाह की अपनी बंदों से और हुजूर की अपनी उम्मत से, तो अल्लाह जल्ल मजदहू की मोहब्बत की हकीकत है गुफरान और मगफिरत, उस बंदे के गुनाहों को मिटाना और उसके गुनाहों को बख्शना, उसकी खताओं को मिटाना और खताओं को बख्शना। और हुजूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अपनी उम्मत से और उस मोहब्बत की हकीकत यह है कि हुजूर अलैहिस्सलाम उनको दुनिया में अपने करीब करे और आखिरत में भी वो उम्मती और वो मुहिब हुजूर के करीब हो, और फिर कयामत के दिन हुजूर उसकी सिफारिश करे, उसे बख्शवा कर अपने साथ जन्नत ले जाए। ये हकीकत हुब मुस्तफवी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चुनाचे अपने वक्त के बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े जाहिद सूफी आरिफ अल्लामा गजाली अरे रहमतुल बारी लिखते हैं, इअलम रहमकल्लाह अन अल मुहब्बत अल अब्दी लिल्लाह व लिरसूलिही ताअतुहु लहुमा, कि जान अल्लाह पाक तुझ पर अपनी रहमत और तुझे अपने रहमत की पनाह में ले, दामन रहमत में ले, कि बंदे की मोहब्बत अल्लाह से और रसूल से ये है कि ताअतुहु लहुमा, कि बंदा अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम को माने, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में फना हो जाए, व इत्तबाउहु अमरहुमा, और बंदा इत्तबा करे, पैरवी करे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमर की तो और सुनी और उनके अहकाम की। व मुहब्बतुल्लाह लिल इबाद इनामुहु अलैहिम बिल गुफरान, और फिर अल्लाह की मोहब्बत अपने बंदों से इनामुहु अलैहिम, अल्लाह का इनाम है उन पर और अल्लाह का एहसान है उन पर, बिल गुफरान उनके गुनाहों को माफ करके, उनके गुनाहों को बख्श कर, उनकी खताओं को मिटा कर। सो अल्लाह की मोहब्बत का तकाजा यह है कि अल्लाह बंदों के गुनाहों को मिटाता है, खत्म करता है, और बंदों की अल्लाह से मोहब्बत का तकाजा यह है कि बंदे अल्लाह को मानते, रसूल से मोहब्बत का तकाजा यह है कि वो रसूल की हर बात को मानते हैं। और लिखते हैं कीला अल अब्दु इज़ा अलिमा, कि जब बंदे को यकीन होता है और बंदे का ये यकीन कामिल होता है, अन अल कमाल अल हकीकिया लैसा इल्ला लिल्लाह, के कमाल हकीकी यानी द रियल परफेक्शन फकत अल्लाह के लिए है, फकत अल्लाह के इज्न और इजाजत से है, वअन्न कुल्लमा यराहु कमालम मिन नफ्सिही
او من غیرہ، اور انسان جو کمال دیکھتا ہے، خواہ وہ کمال انسان کا اپنا ہو، خواہ وہ کمال کسی اور کا ہو، فہو من اللہ و باللہ، سو انسان کا اپنا کمال اور انسان کا اور انسان کے غیر کا کمال، من اللہ اللہ کی طرف سے ہے، و باللہ اور اللہ سے ہے. حقیقت میں حقیقت کاملہ اور حقیقت مطلقہ فقط اللہ کی ذات ہے، اور پھر اللہ کے مخلوق میں جو کمال ہوتا ہے، جو جمال ہوتا ہے، اللہ کی مخلوق میں جو صفات ہوتی ہیں، اللہ کی مخلوق میں جو خوبیاں ہوتی ہیں، اللہ کی سے ہے، اور ان سب کا قیام فقط اللہ سے ہے. ولم یکن حبہ الا للہ، جب انسان یہ دیکھتا ہے کہ ہر محبت اور ہر کمال، ہر جمال، ہر فضل و منال، تمام اوصاف، تمام خوبیاں اللہ کی جانب سے ہے اور اللہ سے ہے، تو پھر اس کی محبت اللہ کے لیے ہوتی ہے، اللہ سے ہوتی ہے، وفی اللہ اور اللہ کی راہ میں ہوتی ہے، اللہ کے راستے میں ہوتی ہے. سو انسان جب اپنا کمال دیکھتا ہے تو اسے یقین ہوتا ہے کہ دل میں، اپنے مقام میں، اپنے فضل و منال میں اللہ کا محتاج ہوں. جب اسے یہ یقین ہوتا ہے تو پھر وہ اپنا یقیدہ بنا لیتا ہے کہ ان الکمال الحقیقیہ لیس الا للہ، کہ کمال حقیقی فقط اللہ کا ہے، اور اللہ کے علاوہ ہر وہ چیز جو کامل ہے تو وہ اللہ کے کمال سے کامل ہے اور اللہ کی عطا سے کامل ہے. وذالک یقتدی ارادت طاعته والرغبہ فیما یقربہ الیہ، پھر جب انسان کے اندر یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے، انسان کا یہ حال ہوتا ہے، تو پھر یہ کیفیت کرتی ہے ارادہ طاعت کا، the intention of obedience جس کو ہم ارادہ طاعت کہتے ہیں. پھر انسان ارادہ کرتا ہے، چاہتا ہے کہ وہ اللہ کی اطاعت کرے، اللہ کے رسول کی اطاعت کرے، اللہ کے احکام کو مانے، اس کے رسول کے احکام کو مانے، اس لیے مانے کہ اب اسے یقین ہو گیا کہ ہر کمال اللہ کی جانب سے ہے اور ہر کمال اللہ عطا فرماتا ہے، اور انسان فقط اللہ کے کمال سے کامل ہے، اللہ کی عطا سے کامل ہے. پھر وہ ہر اس چیز کی طرف مائل ہوتا ہے، راغب ہوتا ہے، جو چیز قریب کر دے، اللہ کے رسول سے قریب کر دے. فلذلک فسرت المحبۃ بإرادۃ الطاعۃ، اس لیے بعض علماء نے محبت کی تفسیر کی ہے اطاعت کے ارادے سے. یعنی اللہ پاک جب کسی کو محبوب بناتا ہے، دوست بناتا ہے، اپنا ولی اور پیارا بناتا ہے، تو اس کو اپنی اطاعت کی طرف راغب کرتا ہے، حضور کی اتباع کی طرف راغب کرتا ہے. پھر اس انسان سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے مطابق کام ہوتے ہیں، اس کے شب و روز کے مشاغل
फकत और फकत शरीयत और सुन्नत के मुताबिक हो जाते हैं। मुस्ततन लितबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी इबादते, और मोहब्बत और इत्तबाए रसूल लाजिम व मलजूम है। जहां हकीकी मोहब्बत है, द रियल लव, तो वहां हुजूर की इत्तबा है, हुजूर के इरशादात और तालीमात को मानना है, हुजूर की शरीयत और सुन्नत को फॉलो करना है। और जहां हकीकी इत्तबा है, जहां हकीकत में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना है, तो वहां मोहब्बत है। सो अब दो चीजें आ गईं, एक तरफ इताअत है ओबीडियंस, और दूसरी तरफ मोहब्बत है, और हकीकी मोहब्बत है अलहुब्बुल हकीकी, द रियल लव। ये दोनों एक दूसरे से ना हो सकते। जहां इत्तबा है, जहां इताअत है, जहां अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को मानना है, जहां शरीयत और सुन्नत को मानना है, तो वहां अल्लाह की मोहब्बत है, रसूल की मोहब्बत है, हुजूर से इश्क है, हुजूर की अदाओं से इश्क है, हुजूर के अफाल अकवाल अहवाल और हुजूर की कैफियात से इश्क है, हुजूर की हैअत मुबारका से इश्क है, हुजूर की सीरत तैयबा सूरत तैयबा से इश्क है। ये दो बातें अलग नहीं हो सकती। बगैर इत्तबा के, बगैर इताअत के, बगैर अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम को माने, बगैर शरीयत और सुन्नत को माने, मोहब्बत का दावा बेकार है, बेकार है। और बगैर हकीकी मोहब्बत के, बगैर हुजूर से वालेहाना इश्क के, बगैर की वालेहाना मोहब्बत के, सारी इबादात बेकार है, इताअत बेकार है, इत्तबा बेकार है, पैरवी बेकार है। ये दोनों लाजिम व मलजूम है। जहां इत्तबा है वहां हुब है, मोहब्बत है, जहां मोहब्बत है वहां इत्तबा है। ना इत्तबा मोहब्बत से जुदा हो, ना मोहब्बत इत्तबा से जुदा हो। यही पैगाम है कुरान और सुन्नत का, यही पैगाम है किताब व सुन्नत का। तो बता ये रहा था कि अल्लामा लिखते हैं वलहस अला ताअती, यही मोहब्बत फिर उभारती है, बरंगेख्ता करती है, मोटिवेट करती है हुजूर की इत्तबा पर, हुजूर की इताअत पर, हुजूर के अहकाम को मानने पर, हुजूर की शरीयत और सुन्नत को मानने पर, यही मोहब्बत फिर बरंगेख्ता करती है। यहां से एक तहरीक पैदा होती है, यहां से फिर एक मोटिवेशन पैदा होती है, और इंसान अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी मोहब्बत से सरशार होता है। यही पैगाम अल्लाह पाक ने दिया, अल्लाह के रसूल ने दिया। अल्लाह पाक ने फरमाया कुल, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कह दो, इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, अल्लाह को अपना महबूब बनाना चाहते हो, फत्तबिउनी, मेरी पैरवी करो, मेरी इत्तबा करो, मेरे अहकाम और तालीमात को मानो, युहिब्बुकुमुल्लाह, फिर अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा, वल्लाहु, अल्लाह पाक बख्शने वाला मेहरबान है। अल्लाह पाक ने इस मुकाम पर जहां मोहब्बत का जिक्र किया, वहां इत्तबा का भी किया, फिर अल्लाह पाक ने उस मोहब्बत और इत्तबा के फैजान और बरकत को भी बयान किया। और वो क्या है? वो ये है कि अल्लाह पाक आपको अपना महबूब बना ले, अपना वली बना ले, अपना दोस्त और प्यारा बना ले, और तुम्हारे गुनाहों को मिटा दे, खत्म कर दे। और फकत यही नहीं, वल्लाहु गफूरुर रहीम, हमेशा हमेश के लिए मगफिरत के दरवाजे खोल दे, हमेशा हमेश के लिए रहमत के दरवाजे खोल दे, हमेशा हमेश के लिए अपने एहसान जूदो सखावत के दरवाजे खोल दे, और हमेशा हमेश के लिए
फिर आप पर अल्लाह की रहमत की बारिश उतरती रहे, अल्लाह की रहमत की बरसात, यहां वहां मुआफ हो, यहां खताएं हो वहां मिटा दी जाएं, इसलिए कि मगफिरत की बारिश मुसलसल हो रही है, रहमत की बारिश मुसलसल हो रही है, और ताकयामे कयामत उस शाख उसी बारिश में मुसलसल नहा रहे हैं, और वो बारिश एक दरिया की शक्ल इख्तियार करती है, फिर हमेशा हमेशा सुबह कयामत तक इंसान उस दरियाए रहमत में, उस दरियाए मगफिरत में, उस दरियाए जूदो सखावत में गौतजन होता है। यह पैगाम अल्लाह के तमाम अंबिया का, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन का है, यही औलिया उलमा का है, यही पैगाम बर्रे सगीर पाको हिंद के अजीम आलिम, अजीम आरिफ, अजीम फकी, अजीम मुहद्दिस, अजीम आशिक रसूल, अजीम सूफी और अजीम मुतकल्लिम और मुहद्दिस और अपने वक्त के मुजद्दिद, ताजदार कायनात के दीन की तजदीद करने वाले, हुजूर के इश्क की शमा रोशन करने वाले और शमए इश्क मुस्तफा से दुनिया की तारीकियां दूर करने वाले, दुनिया के अंधेरों को खत्म करने वाले और तौहीन रसूल, तनकीस रसूल के फितने को खत्म करने वाले, तनकीस रसूल के फितने को मौत की नींद सुलाने वाले और ताजदार कायनात के नामूस पर सब कुछ निसार करने वाले, सब कुछ कुर्बान करने वाले, दीन के वो अजीम मुजद्दिद, वो अजीम आलिम मुहद्दिस, आला हजरत अजीमुल बरकत, परवाना शमे रिसालत, साहिब हुज्जत काहिरा, साहिब हुज्जत सातिया, साहिब और फ़ालिया, शेखुल इस्लाम उल मुस्लिमीन अशाह अहमद रजा खान अलैहि रहमतुल मन्नान व अलैहि रहमतुल गुफरान, वो अजीम शख्सियत, वो अजीम आलिम जिसने अपने इल्म से, अपनी फिक्र से, अपनी तहरीर और तसनीफ से, अपनी अदाओं से, अपने शब और रोज की जद्दोजहद और काविश और मुजाहद और स्ट्रगल से हुजूर के तौहीन और तनकीस के फितने को हमेशा हमेशा मौत की नींद सुला दिया। तर्जुमा कुरान कंजुल ईमान हो या आप के अजीम फतावा रजविया हो या आपकी 1000 के लगभग की तसानीफ हो, सब में इश्क रसूल की खुशबू है, हुब रसूल की खुशबू है, और सब में पैगाम यही है कि लोगों, इत्तेबा और मोहब्बत ये अलग अलग चीजें नहीं है, और मोहब्बत अलग चीजें नहीं है। मोहब्बत में जब इताअत और इत्तेबा होती है तो फिर मोहब्बत कामिल होती है, और इसी तरह जब इताअत और मोहब्बत में, इताअत में मोहब्बत आती है तो फिर इताअत का लज्जत की लज्जत कुछ और होती है, इताअत का मजा कुछ और होता है। खुदा आपकी जिंदगी शरीयत और सुन्नत के नूर से मामूर थी, शरीयत और सुन्नत की रोशनी से रोशन थी, आपकी जलवत हो या खलवत, रात का मामूल हो या दिन का, आपकी तसनीफ हो, तालीफ हो या तहरीर हो, तबलीग व तदरीस हो, गर्ज आपका पैगाम भी यही था कि लोगों, इत्तेबा मोहब्बत के बगैर नामुकम्मल है और मोहब्बत इत्तेबा के बगैर नामुकम्मल है। जब दोनों मिलते हैं तो फिर कमाल आता है, जब दोनों मिलते हैं तो फिर इंसान मोमिन कामिल बनता है। आपकी हर हर जिंदगी, आपकी जिंदगी का हर हर गोशा, हर हर पहलू, जिंदगी की हर जहत, जिंदगी का हर रुख और आपकी हर हर अदा सुन्नत मुस्तफा के मुताबिक हुई है। ये हुजूर की सुन्नत ही का फैज है, हुजूर की शरीयत ही का फैज है कि अरब हो या आजम, अवाम हो या खवास, उलमा हो या मुहद्दिसीन हो या फुकहा और मुहक्किकीन हो, सब आपको खिराज तहसीन पेश करते नजर आते हैं। सब आप की सना में, आपकी मदह में, तारीफ व तौसीफ में हर वक्त गुम होते हैं। अरब के बड़े बड़े उलमा और मशाइख ने, बड़े बड़े औलिया, जुहदा और औरफा मुहद्दिसीन ने आपको इस उम्मत
के मुजद्दद, इस उम्मत के मुजद्दद का अजीम मनसब और इस मनसब अजीम का मुजदा जां फिजा सुनाया। ये बरकत है हुजूर की शरीयत और सुन्नत पर पाबंद होने की। आपकी हर हर अदा हुजूर के सुन्नत के मुताबिक होती। आपका उठना बैठना, चलना फिरना, बोलना सोना जागना, आना जाना, आपकी शब रोज की मसरूफियात मशागिल सुन्नत रसूल की रोशनी से रोशन होती और सुन्नत रसूल और शरीयत रसूल से मामूर और आबाद होती। इसलिए उनका पैगाम यही है कि लोगों हकीकी इत्तबा की तरफ आओ, हकीकी इताअत की तरफ आओ, हकीकी मोहब्बत की तरफ आओ और हकीकी इश्क रसूल की तरफ आओ। आपने यही पैगाम उम्मत को दिया और उम्मत के मुर्दा दिलों को हुजूर की मोहब्बत और इश्क से जिंदा किया। दुआ उनकी कब्र मुबारक पर, उनके मरकद मुबारक पर अपनी रहमत और रिजवान की बारिशों का नजूल फरमाए और तासुब है क्यामत उनकी कब्र को और तमाम उलमा मुबल्लिगीन और नासिरीन दीन मुबीन की कब्रों को ताजदार कायनात के रुख अनवर हुजूर के चेहरे बद दुहा के नूर से रोशन और मुनवर बनाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।